अपनी जौलानगाह ज़ेरे आसमां समझा था मैं, आबो गिल के खेल को अपना जहां समझा था मैं। बेहिजाबी से तेरी टूटा निगाहों का तिलिस्म, एक रदाए नीलगू को आसमां समझा था मैं। कारवां थक कर फजा के पेचो खम में रह गया, मैरो माहो मुश्तरी को हम अना समझा था मैं। इश्क की एक जिसने तय कर दिया किस्सा तमाम, इस ज़मीं आसमां को बेकरार समझा था मैं। कह गई राज मोहब्बत पर्दे दार याए शौक, थी फुगा वो भी जिसे ज़ब्ते फुगा समझा था मैं। थी किसी दरमंदाए रहरो की सदाए दर्दनाक, जिसको आवाज़े रहीले कारवां समझा था मैं। पहले शेर में इकबाल कह रहे हैं, मैंने ख़ास सतह से बढ़कर बुलंदी तक देखने की जहमत ना की। मैं समझा था कि मेरी तगोदो का असल मैदान इस आसमान के नीचे है। पानी और मिट्टी के खेल कूद को मैं अपनी दुनिया समझता था। मैसेज ये है कि इंसान अगर इस मादी दुनिया को सब कुछ समझता है तो वह गलत फहमी का शिकार है। इस गज़ल में बुनियादी तस्वुर यह है कि इश्क इंसान को ज़मा मकान के क़यूद व हुदूद से आज़ाद कर देता है। तो इकबाल कहते हैं, जब तक इंसान इश्क इख्तियार नहीं करता उस वक्त तक वो सिर्फ इस महदूद दुनिया को जो ज़ेरे आसमां वाक़े है, इसी को वो अपना घर समझता है। दूसरे शेर में कहते हैं, जब तूने बेहिजाब हो के अल्लाह ताला जलवा दिखाया तो मेरी निगाहें जो उलझी हुई थी वो तिलिस्म, वो जादू टूट गया। उस वक्त मालूम हुआ कि मैं जो कुछ समझ रहा था वो गलत था। मैं इस नीली चादर को आसमान समझा था, हालांकि ये मेरी नज़र का धोखा था। मैसेज ये है कि अल्लाह ताला के जलवे तो इस कायनात में हर जगह नज़र आ रहे हैं, लेकिन इसके लिए देखने वाली आँख या बसीरत की ज़रूरत है। आम आँख इस काबिल नहीं है। तीसरे शेर में इकबाल कह रहे हैं कि जब तक इंसान कूचे इश्क से वाकिफ़ नहीं होता वो सूरज, चाँद और मुश्तरी को अपना हम अना समझता है। इकबाल कह रहे हैं, मैंने सूरज और चाँद और मुश्तरी को अपना हम सफ़र का साथी समझ रखा था, लेकिन ये काफ़िला, ये सूरज और चाँद फ़ज़ा के पेच व ख़म ही में थक कर रह गए। गोया मैं उन्हें या इस काफ़िले को साथ लिए उरूज बुलंदी की मंजिलें तय कर रहा था, लेकिन उनके थकने गुरूब हो जाने के बाइस में अकेला आगे निकल गया। इंसान अगर अपनी खुदी से आगाह हो जाए तो वो साहिब बका बन जाता है और इसके थकने या गुरूब होने या फ़ानी होने की बात ख़त्म हो जाती है। इश्क की एक छलांग ने किस्सा ही ख़त्म कर दिया। चौथे शेर में कह रहे हैं, जब मैं इस ज़मीं आसमां को बेहद वसी समझा हुआ था, गोया इश्क हकीकी से सरशार इंसान आसमान से भी ऊपर जा सकता है। यानी वादी इश्क बहुत दूर है, लेकिन इश्क हकीकी की राह पे मजबूती के साथ कायम रहो और अल्लाह ताला पे तकिया करो और मायूसी को पास ना आने दो। कभी कभी इस इश्क की बदौलत ऐसा भी होता है कि 100 साल का रास्ता सिर्फ चंद सेकंड में तय हो जाता है। मुमकिन है इकबाल महराज की बात कर रहे हों। पांचवें शेर में इकबाल कह रहे हैं, मुझे पसंद ना था कि मेरे इश्क का राज फाश हो जाए, लिहाजा इसे हर मुमकिन कोशिश से छुपाने में लगा हुआ था और उस पर पर्दे भी डाल रहा था, हत्ता कि आहो फरियाद भी नहीं करता था। मुबादा मेरा इश्क ज़ाहिर हो जाए, लेकिन उन्हें पर्दादारियों की कोशिश ने मेरी मोहब्बत के भेद ज़ाहिर कर दिए। गोया मैं जिस शय को ज़ब्त फ़ुग़ा समझा था ताकि मोहब्बत छुपी रहे, वही मेरी फ़ुग़ा बन गई। और आखिरी शेर में इकबाल कह रहे हैं, मैं जिस आवाज़ को काफ़िले की रवानगी का ऐलान समझ रहा था वो दर हकीकत किसी ऐसे मुसाफिर की दर्द भरी आवाज़ थी जो अपनी थकावट की वजह से काफ़िले से बिछड़ के रह गया था। यह इसको यूँ भी समझा जाता है, इस शेर को। आम दस्तूर है कि जब काफ़िला रवाना होता है तो रवानगी से पहले एक शख्स
आवाज़ बुलंद ऐलान करता है कि काफ़िला रवाना होने वाला है, ताकि सब मुसाफिर रवानगी के लिए तैयार हो जाएं और कोई पीछे ना रह जाए। इकबाल ने इस शेर में अपनी क़ुव्वत तख़य्युल से ये मज़मून पैदा किया है कि मैं जिसको आवाज़ रहील कारवां समझा था, वो दरअसल उस बदबख्त मुसाफिर की सदाए दर्दनाक थी जिसने अपना वक्त गफलत में ज़ाया कर दिया, और उसका नतीजा ये निकला कि वह काफ़िले से बिछड़ गया। और जब काफ़िला रवाना हो गया तो उसने दर्दनाक आवाज़ से काफ़िले को पुकारा कि मैं भी दोबारा काफ़िले में शामिल हो जाऊं। दरअसल इकबाल ने दरमानदा रहरो की मिसाल से ये समझाया है कि जब तक वो शख्स दुनिया में ज़िंदा रहा, सफ़र आखिरत की तैयारी से बिल्कुल गाफिल रहता है, लेकिन जब मलकुल मौत कब्ज़े रूह के लिए सर पे आन मौजूद होता है तो हर दुनिया परस्त गाफिल इंसान ज़बान हाल से यही कहता है कि मुझे चंद रोज़ की मोहलत दे दो ताकि मैं अपने अमाल अच्छे कर लूँ। जौलानगा काम का मैदान, ज़ेरे आसमां आसमान के नीचे यानी ज़मीन पर, आबोगिल पानी और मिट्टी, बेहिजाबी तेरी बेपर्दगी ने आंखें खोल दी, पेचो हम चक्कर महरो माओ मुश्तरी ये सितारों के नाम हैं, हम आना हम सफ़र, राज़े मोहब्बत मोहब्बत का भेद, दरियाए शौक़ शौक़ के छुपने की आदत,